अस्सलाम वालेकुम। स्क्रीन पर जो मज़े मज़े के स्नैक्स आप लोग देख रहे हैं, ये हमने आई8 मरकज़ में ट्राई किए हैं। इनमें ग्रिल्ड शवरमा है, लोडेड फ्राइज़ हैं और शवरमा रैप शामिल हैं। इस वक्त जो है हम लोगों ने इनका ग्रिल्ड शवरमा ट्राई किया था, लोडेड फ्राइज़ ट्राई किए थे और शवरमा रैप भी ट्राई किया था और तीनों चीज़ें ही बहुत लजीज थी। और लोडेड फ्राइज़ पे तो इतनी सारी टॉपिंग्स शामिल थी और बहुत अच्छा जायका था। इसी तरह इनका जो शवरमा रैप है जो इस वक्त आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये भी बहुत लजीज था। आप लोग जाइए और ज़रूर ट्राई कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।